हेलो दोस्तों, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। वेलकम टू न्यू वीडियो। तो मैं आप सभी के लिए फिर से एक नई वीडियो लेके आ गया हूँ। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको एक रिज़ल्ट बताऊंगा जूनियर ऑफिस असिस्टेंट का, जो कि जिसका पोस्ट कोड था 939। तो इसमें इस नोटिफिकेशन में इन्होंने बताया कि एचपी स्टाफ सिलेक्शन कमीशन हमीरपुर टुडे डिक्लेयर द रिजल्ट ऑफ टाइपिंग स्किल टेस्ट कंडक्टेड ऑफ 22 अगस्त से 9 अगस्त। तो इसमें ये बताया गया है कि इसमें जो टाइपिंग टेस्ट हुआ था 22 अगस्त से लेकर 9 सितंबर तक। तो जिन भी कैंडिडेट का इसमें टाइपिंग टेस्ट हुआ था, पोस्ट कोड जिसका था 939, और जो ये पोस्ट थी वो थी जूनियर ऑफिस असिस्टेंट की। जो ये टोटल पोस्ट थी वो थी 295। तो इसका इन्होंने जो टाइपिंग टेस्ट का रिजल्ट था वो अब डिक्लेयर कर दिया गया है। तो आप इनकी ऑफिशियल साइट पे जाके एसएससी की, एचपीएसएससी की, वहाँ पे आप इसको चेक कर सकते हो। आप यहाँ पीडीएफ में भी इसको चेक कर सकते हो, जिसका लिंक मैं आपको अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगा। इस पीडीएफ का जो कि टेलीग्राम चैनल का लिंक है, वहाँ पे जाके आपको ये पीडीएफ मिल जाएगी। आप वहाँ पे जाके भी ये पीडीएफ चेक कर सकते हो, अपने रोल नंबर चेक कर सकते हो। तो वैसे भी मैं वीडियो धीरे धीरे पॉज करूँगा, ठीक है। आप इसको पॉज करके देख सकते हो, मैं धीरे धीरे इसको स्क्रॉल डाउन करता रहूँगा, ठीक है। तो आप ऐसे भी अपना रोल नंबर चेक इसमें कर सकते हो वीडियो को पॉज करके। तो ये इनकी ऑफिशियल साइट पे आपको मिल जाएगी, ये जो भी इसका इन्होंने नोटिफिकेशन ये जारी की है। तो ये जो टोटल इसमें कैंडिडेट इन्होंने सेलेक्ट किए हैं टाइपिंग टेस्ट के लिए, वो है 909 कैंडिडेट, ठीक है। तो ये टाइपिंग टेस्ट हुआ था, तो ये सिलेक्ट किए हैं इन्होंने 909 कैंडिडेट, ठीक है। और एंड में इन्होंने ये बताया कि 15 मार्क्स एवुलेशन प्रोसेस विद रिस्पेक्ट टू दी सक्सेसफुल कैंडिडेट विल बी कंडक्टेड 5 टू 15 दिसंबर 2022, ठीक है। तो ये इनकी नोटिफिकेशन है, तो आप इनकी ऑफिशियल साइट पे जाके चेक कर सकते हो। आई थिंक आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पे नए तो सब्सक्राइब कर देना। तो मिलते हैं ऐसी नई नेक्स्ट वीडियो में। तो थैंक यू, बाय बाय।